જમ્મુ અને કાશ્મીરના રિયાસી જિલ્લામાં શિવખોડી ગુફાના તીર્થસ્થાન પર શ્રદ્ધાળુઓને લઈ જતી બસ પર શંકાસ્પદ આતંકવાદીઓએ ગોળીબાર કર્યો હતો પોલીસની ટીમો ઘટના સ્થળે પહોંચી ગઈ છે આ ઘટનામાં જાનહાની થવાની આશંકા છે મળતી માહિતી મુજબ શંકાસ્પદ આતંકવાદીઓના ગોળીબારમાં દસ લોકોના મોત નીપજ્યા છે આ આતંકવાદીઓનું એ જ જૂથ છે જે રાજૌરી પૂંછ અને રિયાસીના ઉપરના વિસ્તારોમાં છુપાયેલું છે રિયાસી એસપીએ સ્થળાંતર પ્રક્રિયાની દેખરેખ રાખી અને ઘાયલોને અલગ અલગ હોસ્પિટલમાં મોકલ્યા આઠ લોકોના મોતની પુષ્ટિ કરવામાં આવી છે જ્યારે તેત્રીસ ઘાયલોને અલગ અલગ હોસ્પિટલમાં રેફર કરવામાં આવ્યા છે જેમાં તેર લોકોને ડિસ્ટ્રિક્ટ હેડક્વાર્ટર હોસ્પિટલ રિયાસી પાંચ લોકોને સીએચસી ટ્રેયાથમાં અને પંદર લોકોને જીએમસી જમ્મુમાં દાખલ કરવામાં આવ્યા છે તે જ સમય પોલીસ સેના અને સીઆરપીએફએ સંયુક્ત સુરક્ષા દળ અભિયાન ચલાવીને વિસ્તારની કબજે કર્યો છે હુમલાખોરો સુધી પહોંચવા માટે બહુપક્ષીય ઓપરેશન શરૂ કરવામાં આવ્યું છે इसमें कोई दो राय नहीं है कि एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है और ये इनिशियली जो हमें रिपोर्ट्स आई वो यही है कि मिलिटेंट्स घात लगाए बैठे थे और उन्होंने उस बस के ऊपर फायर किया जो कि शिवखोड़ी से निकली थी और टूवर्ड्स कटरा जा रही थी उसकी वजह से जो ड्राइवर है उसका बैलेंस जो है वो बिगड़ा और वो नीचे बस जो है वो खाई में चली गई रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अभी कंप्लीट किया जा चुका है नाइन आर डेड टाइट नाउ एंड थर्टी थ्री इंजर्ड हुए लोकल्स नहीं है अभी उनकी आइडेंटिटीज जो है वो क्लियर नहीं हो पाई हैं, बट जो अभी पता चला है दे देखिए, ऑलरेडी हम देखते आए हैं जब भी कोई मिलिटेंसी कोई इंसिडेंट हुआ है तो उसके बाद हम लोग वैसे ही हाई अलर्ट पे हमेशा से रहेंगे तो आज भी और पिछले कई दिनों से वी वर ऑन हाई अलर्ट देखिए पाकिस्तान में ये जो सीमा पार से आतंक है ये पाकिस्तान हमेशा फैलाने की कोशिश करता है बड़ी बार हमारी जंग भी हुई लेकिन उसमें वो तो कामयाब हो नहीं पाए अब नया जो सिलसिला है पीओके में जो एक इस प्रकार की आवाजें उठ रही हैं कि वो भारत के साथ मिलना चाहते हैं वो भी एक कारण है एक कश्मीर में जहां तक खुरियत और जमायत इस्लामी का था जो हमेशा से पाकिस्तान की सपोर्ट करते थे आज उनको हर तरीके से खत्म कर दिया गया है पत्थरबाजी हो रोजमर्रा के वहां पर जो बंद रहते थे वो हो और ज, ए, ये मिलिटेंट्स के जनाजों में लाखों की तादाद में लोग चल पड़ते थे आज इस पर चेक लगा है कोई कैलेंडर जारी नहीं होता अब उन्होंने पुंछ रजौरी की तरफ जो हमारा बॉर्डर लगता है क्योंकि वो इस प्रकार की सीमा है जिस पर की पहाड़ हैं कुछ और हैं जहां पर भी हालांकि सीमा के चप्पे चप्पे पर हमारे जवान वहां पर रहते हैं लेकिन उसके बावजूद जैसे ये हमला हुआ है इससे पहले भी दो तीन हमले हुए ऐसा भी नहीं कि हमारे सुरक्षा बल कहीं काम करने में सक्षम नहीं है उन्होंने अपनी जाने कुर्बान करके इस मिलिटेंसी को जम्मू कश्मीर में खत्म किया है लेकिन चिंता का विषय है रणनीति नई स्ट्रेटजी नई होगी ही तो निश्चय इसको मार गिराया जाएगा छोड़ा नहीं जाएगा उन लोगों को आपको लगता है कि बच्चों पर टारगेट करना किसी तरीके का इंसानियत या फिर आतंकवादी देखिए इंसानियत नाम की उनमें चीज ना उनका कोई धर्म रहता है ना उनका कुछ ये रहता है कि किसको मारना है सिर्फ टेरर फैलाना ये उनका काम है और मैं ये भी कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से ये सभी लोग इस तरह के अटैक करते हैं लोकल इन्फार्मर्स का कहीं ना कहीं सपोर्ट रहती है पुलिस बल एजेंसियां इसको ढूंढ लगा रही है पहले भी कई लोगों का पता लगा है उनको परेक्शन भी हुआ है तो जल्द ही इस पर एक्शन होगा हमें अपनी फोर्सेस पर विश्वास करना होगा जिन्होंने विपरीत परिस्थितियों में काम किया है आपको लगता है है कि इसका मुंहतोड़ जवाब देना बहुत जरूरी देखिए सरकार भी बन चुकी है तो इस देश में हाँ बिल्कुल ये मैसेज इंटरनेशनल हालांकि पाकिस्तान को आप समझते हैं पूरे इंटरनेशनल लेवल पर भी आइसोलेट कर दिया गया आतंकवाद के कारण से पाकिस्तान कुछ ज्यादा देर चलने वाला नहीं है उधर बलुचिस्तान में चले जाओ सिंध में चले जाओ कराची में चले जाओ पीओके में चले जाओ सारी जगह आवाजें उठ रही हैं पाकिस्तान के खिलाफ अब मरी है सरकार नाम की कोई चीज़ नहीं है आईएसआई अलग से अपना और आर्मी अपना अलग से ये दुकान खोल करके बैठी है ये ज़्यादा देर चलने वाला नहीं है लोग विश्व स्तर पर हम इस पर आवाज भी उठाते हैं और वो उस चीज को मानते हैं कि पाकिस्तान टेरर फैलाने वाला आतंकी देश है एक आखिर सवाल है आपसे आपको लगता है कि कल के टाइमिंग को लेकर कोई इन लोगों ने रणनीति बनाई हो जब देश में तीसरी बार ऐतिहासिक क्षण था प्रधानमंत्री मोदी शपथ हाँ तो तो इस प्रकार तो का, का मैसेज देने का प्रयास भी करते हैं और दूसरा चिंता का विषय है उसके कुछ किलोमीटर दूर माता वैष्णो देवी के दरबार में एक करोड़ यात्री हर वर्ष आते हैं ये उनको डराने का भी एक प्रयास किया गया है लेकिन इसको ठीक किया जाएगा मुझे ऐसा विश्वास